हेलो गाइस यार, मेरे पास है 10 रुपये और हिमांशु भाई के पास चलते हैं और कबूतर लेके आते हैं 10 रुपये का। चलो चल के देखते हैं देंगे या ना देंगे 10 रुपये का कबूतर। अरे हिमांशु भाई, हाँ भाई, ये लो 10 रुपये यार, 10 रुपये कबूतर दे दो यार, एक बढ़िया सा। हाँ भाई, इतना शानदार कबूतर दूंगा, आसपास के क्षेत्र में कोई देगा नहीं भाई। 10 रुपये कबूतर नहीं देगा आसपास के क्षेत्र में? नहीं भाई। चलो दिखाओ यार, कैसा कबूतर दोगे यार तुम 10 रुपये का? भाई लाइक कर देंगे, सब्सक्राइब कर देंगे, सोई दिखा के दे देंगे तुम्हारे लिए। चलो भाई, वीडियो को लाइक कर लो, चैनल सब्सक्राइब कर लो। हिमांशु भाई कह रहे हैं निकाल के लाओ फटाफट। देखो सही कौन सा 10 रुपये कबूतर देगा हिमांशु भाई, निकाल के लाओ फटाफट। देखो भाई, चीना कबूतर। ये देखो भाई, चीना कबूतर है, पीली आंखों में भाई। ये लो भाई अपने 10 रुपये और मुझे कबूतर दो। देखो भाई हिमांशु भाई ने कबूतर